हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हेल्थी लाइफ चैनल में। मैं हूँ DRX प्रकाश चौधरी। आज मैं आपको खांसी के बारे में बताना चाहता हूँ। खांसी भी अलग अलग तरह की होती है। ये सामने 3 सिरप है, आप देख सकते हो। पहली है ग्लिंटस DX सिरप जो कि सूखी खांसी, दूसरी सिरप है ग्लिंटस BM जो कि कफ वाली खांसी काम आती है, और तीसरी सिरप है ग्लिंटस N जो कि एलर्जी वाली खांसी में काम आती है। और ये तीनों भी अच्छी कंपनी की है। अगर ऐसे आपको कैसे भी खांसी हो तो ये लिया तो आपसे फ़र्क पड़ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और मिलते हैं अभी अगले नेक्स्ट डिजीज़ में और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक मेरे चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि और भी आपको अच्छी जानकारी मिलती रहे।